टाइम्स ऑफ नगर आपल्या हक्काचा आवाज बाबा खान अधिकाऱ्यांना धशत करत ऐसा बाबा खान मैंने एक बेटा मैंने ऐसा पैदा करेला है कि मुकुंद नगर लोगों के वास्ते मर मिटा भी तो मैं खुद खुश किस्मत मां कह लाऊंगी हरम में डशिंग बाबा खान जी अभी ओबीसी साहब इतने दूर से कब आएंगे जब तक तो संडास पूरी भर के की हो मेरे बेटे ने आज न्यूकू मेंबर बना के बहुत बड़ा तोहफा दे दिया बाबा खान, गुंडा गर्दी कर खान करता बाबा बाबा खान खान इसके वजह से से। उसके काम बनते से। खान ने दहशत अधिकारी पे करा करके चालीस रस्ते के काम हो गए ले सौ तो रास्ते के काम पूरे हो जाएंगे और ये मुकुंद नगर के वास्ते उसने कितनी भी कितनीत करा तो ये लोगों के के कामों वास्ते लोगों की दिल जीतने के वास्ते लोगों की मोहब्बत के, के वास्ते और ऐसा बाबा खान मैंने एक बेटा ऐसा पैदा कर लाया कि मुकुंद नगर लोगों के वास्ते मर मिटा भी तो मैं खुद खुशकिस्मत माँ लाऊंगी मुकुद नगर की बाबा खान मुकुंद नगर मुकुंद नगर कर म्हणजे नगरची जनता म्हणजे मुकुंद नगर कर मुगर की हमको साथ बहुत है वजह से पहिले से तो की ये, ये मुकुंद कर नमस्कार टाइम्स ऑफ नगर मध्ये आपल्या सर्वांचं पुन्हा एकदा स्वागत आज आपण मुकुंद नगरच्या काँग्रेसच्या अधिकृत उमेदवार खान मिनास जाफर यांच्याकडे आलो आहोत आणि आज आपण त्यांच्या सोबत खास बातचीत करणार आहोत मुकुंद नगरच्या विकासासाठी त्यांनी कसं काम केलं आणि पुढचं नियोजन त्यांचं काय आहे त्याबद्दल त्यांच्याकडनं जाणून घेणार आहोत टाइम्स ऑफ नगरमध्ये आपलं हार्दिक स्वागत नमस्कार एकंदरीत आपण पाहतो आपण राजकारणामध्ये आहात आणि आपली दुसऱ्यांदा आपण परत उभा राहत आहे म्हणजे पाठीमागच्या वेळेला आपण काँग्रेसच्या अधिकृत अपक्ष होतात आणि आता काँग्रेसच्या अधिकृत उमेदवार आहात कसं आपण राजकारणामध्ये आला राजकारणा खाफ था कि मैं मेरे माँ को इस चीज़ में उतारूँ और उसके साथ साथ उसके सब दोस्त अहबाब है उनके भी दिल में उम्मीद थी कि मैं हम हमारे चाची को हम इस चीज़ में उतारेंगे क्योंकि हमारे चाची इस काबिल है थोड़ी बहुत तो भी उनकी में समझ है उनकी मोहब्बत उनकी बात करने का तरीका ये लोगों मेरे बच्चे लोगों बच्चों को पसंद आता था दोस्त के तो उसकी वजह से मेरे बच्चे ने मेरे को इस चीज़ में उतारा जब सबका सोच विचार करके हमको ऐसा लगा कि हम किसके काम आ सके किसकी मदद कर सके इसके वजह से हमने ये इस चीज की वजह से हम ही मैदान में उतरे और मेरे सब में ज्यादा मेरे बेटे ने बिकू सबसे कोई बेटा अपने माँ को इतना बड़ा तोहफा नहीं दे सकता मेरे बेटे ने आज को मेंबर बना के बहुत बड़ा तोहफा दे दिया आपन कि आपले जे चिरंजीव आए खान बाबा हे असा दावा करतात की मी मागील वेळे मागील पाच वर्षाच्या कार्यकाळामध्ये आम्ही मुकुंद नगरला स्वच्छ केला आम्ही मुकुंदनगरमध्ये फार रस्ते बनवले कशा पद्धतीने आपण त्या वक्तव्याकडे पाहता आणि कशा पद्धतीने आपण मुकुंद नगरकरांसाठी काम केले हमने इसके तर इस तरीके से काम करे जो भी काम करे सही दिल से दिलो जान से काम करे और हमको लोगों से उम्मीद थी क्या हमको लोग मदत करेंगे और जितनी भी मेरी गल्ली मोहल्ले की माँ बहनें है और रिश्तेदार है इनको सबको मेरे तरफ से बहुत सपोर्ट था वो बोलते थे कि तुम ये काम कर सकेंगे उसके वजह से हमने वो काम करने का एक मैंने फैसले लिया और बहुत सारे रास्ते के काम मेरे बेटे ने कराए ले उसके जरिए से ये सब काम हो गए है हम माँ को एक औलाद इतनी बड़ी जिम्मेदारी जब सौंप रहा है तो मेरे को कुछ ना कुछ तो उसके वास्ते कुर्बानी देना तो पड़ेगी ना इसके वजेचे आगे आगेल नक्कीच बाबा खान असं म्हणतात एक एक वक्तव्य त्यांनी काल केलं की ह्या वेळेला देखील तुम्ही मला निवडून द्या माझ्या मातोश्रींना निवडून द्या मी मुकुंदनगरकरांची सेवा करतोय त्याच्यावर आम्ही त्यांना प्रश्न विचारला की बाबा खान तुम्ही ओबीसीवर टीका करत असताना बाबा खान असं म्हणतात की ओबीसी मुकुंदनगर मध्ये रस्ते गल्ली चेंबर साफ करायला येणार नाही त्या गोष्टीसाठी फक्त बाबा खानच आहे कसं आपण याकडे बघता उसको ऐसा देखते हकीकत आहे लोगों को भी मालूम है अब नजदीक नजदीक तो फोन करेंगे तो एक फोन पे मेंबर आ जाते अभी ओबीसी साहब इतने दूर से कब आएंगे जब तक तो पूरी तो भर के जानी की हो उसके वजह से वो आना कैसा उन्होंने काम करना कैसा इतना बड़ा तो काम नहीं कर सके ना यहाँ क्या किन मेंबर लोग को बोल के जल्दी से काम करके लेंगे तो लोगों का फायदा होगा इसकी वजह से लोग हमको हमारे घर में तो कभी भी आधी रात को आते कभी भी आते कभी भी हमारा लोगों के वास्ते दरवाजा खुला है लोगों को हम बहुत मदद करते जो भी करते ये लोगों के वास्ते करते और लोग भी हमको इतना चाहते कि ऊपर वाला भी गावा है उसको बाबा खान ऐसे मनता मैं रहें आज ही भाड़े घर मध्य रहता हूँ सही बात है ना आज भी हम भाड़े के घर में रहते ना कौन सा हमने घर बंधाए कौन सी हमने गाड़ी लिए लोगों की जैसी तो गाड़ी घोड़ा नहीं लिए हम हमारे जो कुछ है हमारे बच्चे कर रहे ले, अपने मेहनत से कर रहे ले। हमको अभी तक घर नहीं है तो बात हकीकत है अब करने का भी चाह तो कैसा रहता अभी जब राजकारण में उतरे तो कोई दोस्त रहते तो कोई दुश्मन रहते तो हमको किसने किसने भड़काया किसने हमारे पीछे दुश्मनी लगाए तो हमको उसकी वजह से कुछ बातों में आगे बढ़ते भी नहीं आया मुकुंदनगर ऐसी जनते ला, जनते कड़ना अपने का अपेक्षा है नगर के जनते से हमको इतनी बड़ी अपेक्षा है कि वो हमारी सही दिल से दिलो जान से हमारी मदद करने वाले और हमको हर बात में उनका साथ है जब वो हमारे साथ देते तो हमारा काम होता उनका हमको बहुत बहुत, बहुत बड़ा एहसान है पूरे माँ बहनों का क्या हमारे साथ रह के हमारे को, हमको काम करने में मदद करने हमको आगे बढ़ाने में मदद करते हैं उनके बच्चे हैं उनके और हाँ घर वाले है क्या भाई मेरी कुछ आदा करी उनको पसंद आती जब तो उन्होंने हमको इस चीज पे लाए ना मुकुंद नगर ऐसी महिला प्राख्यान बोलता मुकुंद नगर ऐसी महिला भविष्य मध्य करना का उपाय योजना मुकुंद नगर कर हमको तो बहुत कुछ उम्मीद है हमको तो बहुत कुछ ऐसा लगता है कि लोगों के वास्ते क्या करे और क्या नहीं करे हम आगे जाते इसके आगे भी जाए इसके आगे भी हम बहुत सारे काम करेंगे और लेडीजों के वास्ते भी काम करेंगे क्योंकि लेडीज हमको बहुत इज्जत देती हमारा मान पर रखती तो उनके वास्ते हमको कुछ ना कुछ तो करना ही है हमको और हमको बहुत अरमान है कि हम, हम हमारे लेडीजों के वास्ते कहा से ना से कोई भी जरिए से काम चालू करने की कोशिश तो करेंगे बाबा खान यांच्यावर आरोप होतो की बाबा खान दहशत पसरवतात बाबा खानची एक दहशत आहे याच्याबद्दल आपलं काय म्हणत एक आई म्हणून तुम्ही त्या बाबा खानकडे कसं पाहता मै तो मा आहे मग तो कोणा औलाद कोट कीच नाही जो दहशत बोलते दहशत बोलते ऐशी तर दहशत नाही करा मेरे बेटे ने ना तो किसकी जायदाद किसकी प्रॉपर्टी ना तो किसकी बेटी लेके भागा ना तो कभी कुछ करा उसने। उसने जो भी काम करा सच्चे दिल से अपने वाले है बोल के अपने माँ बहन है मेरे दो अहबाब है मेरे भाई लोग है इनकी वजह से उसने सो, हर काम करेला है ये दहशत करने को बोलने वाले कोई और लोग है जो उसको दहशियत कर बोलते पर हमारे दिल में तो हमारे बच्चे के वास्ते और उसके दोस्त के वास्ते ये दहशत गिरी बिल्कुल नहीं है जिसको लगता ये दहशत बढ़ाता ऐसा करता तो थोड़ा बहुत तो करना भी पड़ता ना ऐसा तो नहीं है ना एकदम भी ठंडे से काम करेंगे तो होता हर कोई हर मेंबर हो हर इंसान हो वो कहीं ना कहीं तो दहशियत करके काम करता ना सिर्फ घबरने घबराने की बात नहीं है घबराने का कईकू भाई ये काम है तुमने क्यों नहीं करे हमने तुमको बोले थे ये काम है तो तुमने क्यों नहीं करे हमारा काम तुम्हारा करना जरूरी है तुम इतने बड़े अधिकारी है तो तुम ये काम करने का तुम्हारे पे जिम्मेदारी दी हुई तो तुम सही तरीके से करो ना इसमें कौन सी घबराने की बात है ये तो कुछ भी घबराने वाली बात नहीं है प्रतिस्पर्धी बाबा खान स्टंट करता था। नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं करते बाबा खान ऐसा क्यों करेंगे अरे आज बाबा खान करके मुकुंद नगर के पूरे रास्ते बने हमारे निधि में से पूरे रस्ते बनाए ले है एक नहीं दो नहीं चालीस रस्तों का काम करे व और आगे भी करने का बहुत हमको इरादा है ऐसे रहते के कुछ करते, बेवजह दहशत गिरी बता के बाबा खान ऐसा करेगा, बाबा खान वैसा करेगा ये लोगों की सोचे जो सोचने वाले जो बाबा को चाहने वाले वो तो कभी ऐसी बात नहीं करेंगे और तो जो उसको नहीं चाहते उनको क्या कैसा बाबा को खींचने का तो ऐसा खींचने का इस वजह से बाबा का काम गिरी करते बाबा, बाबा खान ला बदनाम करण्याचं षडयंत्र विरोधक आखतात असं म्हणायचे का आपल्याला बरोबर आहे विरोधकच लोक बाबा खान कोहशित दहशत बोलते बाबा खान वो एक है उसको भी एक माने पैदा करेला है कोई जानवर ने या पैदा नहीं करे तो उसकी दहशत लोगों के बाबा खान आपण म्हणतो तुम्हाला एक वैयक्तिक मी प्रश्न विचारतो जर तुमची परवानगी असेल बाबा खान म्हणतात बाबा खानचं ओरिजिनल नाव काय बाबा खानचं ओरिजिनल शहबाज खान नाम आहे उसका आणि तुम्ही त्यांना घरामध्ये काय म्हणतात हम शहबाजच बोलते बाबा तो नाही बोलते हम उसको ये बाबा ये लोगों ने उसको जबरदस्ती का बाबा बनाया है ये बाबा नाही थाओ हो। उसका नाम सही नाम उसका शहबाज खान है और हम घर में उसको शहबाज खान शहबाज करकेच बुलाते संजय दत्तला आपण पाहतो संजय दत्त एक सिनेमा मध्ये काम करतात अभिनेता आहेत संजय दत्तला लाडाने बाबा म्हणतात जसं तुमच्या शहबाज खानला लाडाने बाबा म्हणतात का हा लाड से उसको प्यार से बाबा नाम रखे वाईस का तुम्ही काय म्हणता त्यांना मै शहबाज बोलती किती मुलं आहेत तुम्हाला मला दोनच मुलं आहेत लाडका कोण आप माको तर दोन बच्चे लाडके रेंगे एका मध्ये जर तुम्हाला निवडायचं असेल तर लाडका कोण एका मध्ये तर निवडता आईला तर कुठला हेच होणार नाही की एकाला निवडायचं आणि एकाला असं नाही आईला किती मुलं असली तरी लाडकीचे असतात आणि किती म्हातारी झाली तरी आईला ती मुलं लहानच असतात बाबा खान यांना एका मुलाखतीमध्ये असा प्रश्न विचारला की तुम्हाला दोन ऑप्शन निवडायचे एक तर तुम्ही रॅपिड फायर मध्ये दोन गोष्टी होत्या आणि प्रश्न असा होता की तुम्हाला कोणाला निवडायचं एक मज्जू खान एक कार्यकर्ते बाबा खान असं म्हटले की कार्यकर्ते माझे भाऊ आहेत मैं पहले कार्यकर्त्या प्राधान्य देना मज्जू खानला लुट तरी डावल तो सही सही तरीके से डावला ना उसने ये जो हमारे बच्चे हैं हमारे बच्चे से भी पहले हमको आके हमारी मदद करते हमारी को कुछ प्रॉब्लम रहा तो हमको उसको सॉल्व करने में, में मदद करते या हमारे बच्चे से भी बच्चे बढ़ के ये जो भी बच्चे है ना वो सही तरीके से बोलता कि वो मेरे भाई है हकीकत है कि उसके भाई छे इसमें कोई भी शक नहीं है कि लोगों को लगता रेंगा पण हमारे नजरो तो हमारे बच्चे है, और बाबा की नजरों में नजरेचे दोन गोष्टी आहेत दोन मुलं तुम्हाला आहेत आणि आपण पाहतो की बाबा खान कुठेतरी डॅशिंग आहे आणि दुसरा तुमचा जो मुलगा आहे त्यांना मज्जू असं म्हणतात त्याचं ओरिजिनल नाव हो काय मजर खान मजर खान आहेत मजर खान फार कष्टाळू आहेत आणि बाबा खान फार डॅशिंग आहेत कशा पद्धतीने दोघांकडे आपण पाहतो आता मजर खानचा स्वभाव असा आहे की म्हणजे हे बघा आपले जे पाच बोट असतात पाच ही बोटी बरोबर नसतात त्याच्यात नीच खाली वरती तर राहतच त्याच्यात मी कस काय निवडणार मला निवडताच येणार नाही ना माझ्या मुलांसाठी बाबा खानला कधी ओरडता तो कभी -कभी गुस्सा आया तो चिल्लाना भी पडता बोलना भी पडता ऐसा तो नाही हो सकता ना अभि उसी उसकी उसकी पहिलेशी ऐशी अदाकारी है कि मी मतलब ऐसा डॅचिंग इन्सान हे मैं ऐसा काम करूंगा मग वैसा तो उसके सोच की घरामध्ये दे डॅशिंग चालते दे। घरामध्ये तर आता कुठल्याही घरात तुम्ही सांगताल तर थोडीफार तर डॅचिंग करावं पण लागते ती कशासाठी घरातलं काम व्यवस्थित दिसलं नाही कुठं काही गोंधळ असला तर बायको असो भाऊ असो किंवा बाप असो जे ज्या वेळेस बोलायला लागतं त्यावेळेस बोलावं लागतं पण ना त्याला

मैं मतलब हम एक खेड़े के लोग ही रहने वाले। जब शादी करके दिए जब बड़े हो गया अभी बच्चा मेरा बड़ा होगा तो उसने ये माँ को जो इतने पद पे लाया तो मेरे बच्चे के वजह से क्योंकि वो उसको मालूमत थी ज्यादा और उसको अपने माँ से कितनी मोहब्बत थी उन्हें हर घड़ी हर पल माँ से कभी भी कोई बातों में तकरार बहस कभी करे लगे नक्की बाबा खान सद्या राजनाण मध्य एक्टिव है तुम्ही त्यांच्यावर बोलत असताना तुम्ही थोडे भावनिक होता फार आईची माया असते मुलांवर पण थांबायचं आहे आपल्याला परंतु जनतेचे काही प्रश्न आहेत हे सगळे प्रश्न ते आहेत मी तुम्हाला शेवटचा प्रश्न घेतो तुम्ही भावनिक झालात बाबा खानची गुंडागर्दी दहशत ही कधी थांबणार आहे मग बोलू क्या ये गुंडागिरी ये दहशतगिरी हे लोगोने नाम गिरायला आहे जब माँ के पेट से बच्चा बाहर आता तो जब भी तू नहीं ना वो गुंडागिरी करता दहशतगिरी करता नहीं वर करत नहीं। मैं तुम्हारा परत प्रश्न रिपीट कर दो अधिकार अधिकार अधिकारी पे दहशत करने का क्या संबंध आता उसका वो आज वो तरीके से नहीं बोल सकता हो वो दहशत वो अधिकारी खुद उन, उसको देख के उनके दिल में क्या होता क्या नहीं तो वो डरते वो कहीं को उसको डराने का क्या सवाल है नहीं। हो। तुम बार-बार तुम पूछ रहे बोल रहे क्या वो तुम अधिकारी को डराते तो वो है दहशत गिरी ये दहशत गिरी उसकी बात करने का तरीका वैसा है उसका खाना सम मुकुंद नगर में पानी नहीं आया तो आपको देख के लूंगा हे से ना मुकुंद नगर में पानी नहीं आएगा तो देख के लूंगा वैसा बोलने का उसको वो मतलब वो, वो ऐसे तरीके से नहीं बोलता कि मैं देख के लूंगा जब सामने वाले आके उसको फोर्स करते उसको द, उसके ऊपर दबाव डालते ए बाबा हमको पंद्रह दिन से पानी नहीं छूटा ए बाबा आज ऐसा होगा तो फिर वो टेंशन में आके उसके मुंह से जज्बाती में वो बात निकलती के, से में, कोने में जाएंगे, से भी को या तो कोई नौजवान को पूछेंगे कि भाई बाबा हमारा बाबा का क्या, क्या ये है हमारे वास्ते तो बाबा का ये है उनके दिल में मोहब्बत तो उसकी वजह से वो उसको हर बात में साथ भी देते और जो उसके भाई लोग है वो भी उसके साथ एकजूटी से खड़े रहते अगर उनको डरने का डर रह, रहा होता तो खड़े भी नहीं रहते ना छोकरे लोग भी जो भाई लोग बोलता हो तो वो भी नहीं खड़े रहते ना म्हणजे बदनाम करतात त्यांना हे बदनाम है सरासर बदनामी है मुकुंद नगर कराना आपण काय संदेश द्याल एक दोन मिनिट आपल्याला काय संदेश जनतेला द्यायचा निवडणुकीच्या संदर्भात काय बोलणार आपण के बात में मैं ये बोलूंगी क्या हमको लोगों का बहुत अच्छा ये मिले है। क्या बोलते हो हाँ, लोगों का बहुत सप्तरों से साथ मिल रहे है नौजवानों का भी साथ मिल रहा है मुकुल नगर के कौन से भी कोने में जाएंगे तो हमको सबने साथ दिया और आगे भी साथ देने वाले ऐसा उनका वादा है और हमको ये सब लोगों से बहुत मैं खुद ये सब लोगों का सही दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आज वो मेरे साथ कई भी जाओ कई भी आओ मेरे साथ बराबरी में खड़े ले हैं और उनके दिल से कि हम लाएंगे तो सिर्फ इनको जीत के लाएंगे सौ टके हाज कॉन्फिडेंस बाबा खान मधे है तो माँ है तो बाबा में तो कौनफिड वाला है ना या होता बाबा खान चा मातोश्री खान मिनाज जाफर आणि ह्या काँग्रेसच्या अधिकृत उमेदवार आहेत आणि मागील जर निवडणूक आपण पाहिली तर सदुसष्ट नगरसेवकांमधून फक्त एकच अपक्ष नगरसेविका निवडून आल्या त्या होत्या खान मिनाज जाफर आणि आज आपण बाबा खान आणि मुकुंदनगरच्या परिस्थितीवर त्यांच्याशी चर्चा केलेली आहे आईचं एक मन असतं ते फार मुलांसाठी फार संघर्ष करत असतं मुलांच्यासाठी फार आईचं वेगळं प्रेम असतं हेच आईचं आणि लेखाचं प्रेम आज आपण पाहिलं बाबा खान हे मैदानात उतरलेले आहेत आणि बाबा खान म्हणतात की माझ्या आईला निवडून द्या मुकुंदनगरकरांचा विकास हा मी शंभर टक्के करेल एवढं कॉन्फिडन्स बाबा खानमध्ये असतं आणि बाबा खान हे बोलायला तेवढे डॅशिंग आहेत कामालाही तेवढे डॅशिंग आहेत आणि आपण आज त्यांच्या मातोश्रींची चर्चा केलेली आहेत नक्कीच पुढील भागामध्ये आपण पाहूयात मुकुंदनगरची परिस्थिती आणि राजकीय परिस्थिती त्यासाठी पाहत राहा टाईम्स ऑफ नगर टाईम्स ऑफ नगर आपल्या हक्काचा आवाज